अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है दोस्तों? ठीक हैं सब। ये मैं गाड़ी बना रहा हूँ, बड़ी ज़बरदस्त 6x4। और कुछ चीज़ें पड़ी हुई थी मेरे पास। ये मैंने मोटरें दराज से मंगाई थी, तो वो इसको लगाई हैं। 6 मंगाई थी, 4 इसको लगा दी हैं। ये मैंने शॉक्स बनाई हैं इसकी, मतलब जंप आएगा तो ये आगे पीछे टायर हो जाएंगे। तो बड़ी